तो हेलो गाइस, वेलकम टू माय 100 डे चैलेंज के डे 3 में। तो मैं यहाँ क्रीड़ा संकुलन के पास में एक छोटा सा बेहतरीन व्यू दिखा मेरे को, तो मैंने सोचा कि क्यों ना उसे एग्जिट दे। तो आप लोगों को भी मैं दिखाना चाहता हूँ ये कि कैसा क्या है नज़ारा, आप कमेंट में ज़रूर बताना। तो लेट्स सी। ये देखो भाई, ये वहाँ एक छोटा सा डैम है और पास में ये हरे पेड़ों का नज़ारा इस तरह दिखाई देता है। और ये देखो यहाँ से कुछ इस तरह दिखाई देता है। और ये रे जामुन का पेड़, बहुत सारे हैं वैसे तो। आपको इसके नीचे से कैसे का नज़ारा दिखता है वो दिखा देता हूँ। मेरे को तो काफ़ी शानदार लगा। आप लोग कमेंट में बताना कि कैसा दिखाई दे रहा है ना, कैसा क्या लगा। ये देखो, काफ़ी बेहतरीन लग रहा है मेरे को तो, बहुत ही अच्छा। ये देखो, ये एक गार्डन जैसा लग रहा है, लेकिन ये गार्डन है नहीं। यहाँ पे ऐसा ही नेचुरल सेटअप जैसा है ये देखो भाई। तो देखो ऐसा दिखाई देता है, बोलना कमेंट।